फिलहाल अभी, अरे वाह यार, एक मिनट मैं इसको एक वीडियो मत बाहर मत निकाल उसको, मैं एक मछली दिखा देता हूँ। देखो आप लोगों को, काफ़ी बड़ी मछली मिल गई है। वाह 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 वाह, एक मिनट बता, अंदर ही रख, अंदर। अबे वाह, एक मिनट, वाह यार काफ़ी ज़बरदस्त मछली है। रख दे लगा क्या हुआ, कांटा मार दिया क्या? देख सकते हैं गाइस, काफ़ी डेंजर